हेलो फ्रेंड्स, क्या आपके भी वन प्लस के मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डर में वॉइस रिकॉर्ड नहीं हो रही है? तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि वन प्लस के स्क्रीन रिकॉर्डर में वॉइस अगर रिकॉर्ड नहीं हो रही है तो कौन सी सेटिंग्स को ऑन करना चाहिए जिससे आपके स्क्रीन रिकॉर्डर में वॉइस भी रिकॉर्ड हो। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, पहले हम यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पर जाके हम यहाँ स्क्रीन रिकॉर्डर पे क्लिक कर लेंगे। तो अब ये आपको स्क्रीन रिकॉर्ड करने के लिए ऑप्शन दे रहा है। जैसे आप ये रेड बटन पे क्लिक करेंगे आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी। तो चलिए पहले एक बार रिकॉर्ड करके देख लेते हैं कि आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही है। तो रिकॉर्ड करने के लिए मैं रेड बटन पे प्रेस करती हूँ। ये आपका रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो चलिए हम इसमें कुछ स्क्रीन रिकॉर्ड करते हैं। ये क्रोम है, फ्लिपकार्ट है, गैलरी है और ये कैमरा है। तो चलिए अब देखते हैं हमने जो स्क्रीन रिकॉर्ड की है इसमें वॉइस आई है या नहीं आई है। ये वीडियो को हम प्ले करके देख लेते हैं और सुनते हैं कि इसमें वॉइस आ रही है या नहीं आ रही है। इस वीडियो को हम प्ले करके देख लेंगे और हम सुनेंगे इस वीडियो में वॉइस रिकॉर्ड हुई है या नहीं हुई है। देखिए फ्रेंड्स, आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही है। इसका मतलब कि ये जो स्क्रीन रिकॉर्ड हुआ है इसमें वॉइस नहीं आ रही है। ये वीडियो ख़त्म हो चुका है और इसमें वॉइस नहीं आ रही है। तो इस स्क्रीन रिकॉर्डर में वॉइस पे रिकॉर्ड करने के लिए एक सेटिंग्स को ऑन करेंगे। इसके लिए पहले इस सेटिंग्स के ऑप्शन में जाएंगे। सेटिंग्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दे रहा है ऑडियो सोर्स और यहाँ पे ऑप्शन है इंटरनल ऑडियो। ठीक है फ्रेंड्स, इंटरनल ऑडियो पे से चेक मार्क को हटाकर आपको माइक्रो ऑडियो, वॉइस एंड सराउंडिंग्स पे चेक लगा लेना है। ये मैंने चेक मार्क इस पे लगा दिया। तो चलिए अब हम वीडियो को रिकॉर्ड करके देखते हैं कि इसमें वॉइस आ रही है या नहीं आ रही है। ये आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी है। अब मैं इस पे बैक करती हूँ और दोबारा मैं इसमें कुछ बोलूँगी। ये क्रोम है, ये फाइल्स है, ये गैलरी है। चलिए वीडियो को स्टॉप करके देखते हैं वॉइस रिकॉर्ड हुआ है या नहीं हुआ है। चलिए वीडियो को प्ले करके सुनकर देखते हैं कि अब रिकॉर्डिंग में वॉइस आ रही है या नहीं आ रही है। अब ये इस पे बैक करके दोबारा मैं इसमें कुछ बोलूँगी। ये क्रोम है, ये फाइल्स है, ये गैलरी है। चलिए वीडियो को स्टॉप करके देखते हैं वॉइस रिकॉर्ड हुआ है या नहीं हुआ है। तो फ्रेंड्स, अभी जो हमने वीडियो रिकॉर्ड की है उस वीडियो को हमने प्ले कर देख लिया है कि इसमें वॉइस रिकॉर्ड हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो में बताई गई जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को अभी का अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह की वीडियोस फ्री में मिलते रहे। Thank you so much for watching. Please subscribe.